क्या इंडोर कैट्स आउटडोर कैट्स से कम खुश होती हैं? बहुत से लोग समझते हैं कि घर में रहने वाली बिल्लियां उदास और परेशान होती हैं, लेकिन इसका जवाब आपको हैरान कर देगा। बाहर रहने वाली बिल्लियां घूम फिर सकती हैं और शिकार भी कर सकती हैं, लेकिन उन्हें बहुत से खतरों का भी सामना होता, कुत्ते, बीमारियां वगैरह। दूसरी तरफ घर के अंदर रहने वाली बिल्लियां भी उतनी ही खुश हो सकती हैं अगर उन्हें सही एक्टिविटीज मिले। अगर आपकी बिल्ली कभी बाहर नहीं जाती तो आपको इस कमी को पूरा करना होगा। कैट ट्रीज, टनल्स, छिपने की जगह और सबसे अहम रोज खेलने का समय। एक बोर्ड बिल्ली गलत आदतें अपना सकती है, जैसे फर्नीचर नोचना,